ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون. وقال الله تبارك وتعالى ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشا وساء سبيلا. صدق الله العلي العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قابل احترام بزرگان محترم اور میرے پیارے دوستو، اللہ کا ہم سب پر بہت بڑا احسان اور بہت بڑا کرم ہے کہ اللہ نے ہم سب کو مبارکات میں یہاں جمع فرمایا ہے. دعا کرو اللہ ہم سب کے جمع ہونے کو قبول فرمائے. میرے پیارے دوستو، ایسے کوئی بیان کا مستقل پروگرام تو تھے نہیں، بس جمع ہو گئے، بات ہو رہی ہے. اللہ سے دعا کر لو جتنی بھی باتیں ہم سنیں اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. عمل کریں گے ان شاء اللہ، اور عمل کرو گے ان شاء اللہ. اصل زندگی میں سننا نہیں ہے، اصل زندگی میں سنانا نہیں ہے، صرف سنتے رہیں، صرف سناتے رہیں اور زندگی میں عمل نہ ہو تو زندگی نہیں بنتی ہے. زندگی جو بنتی ہے وہ عمل کرنے سے بنتی ہے. تو آپ طے کر لو میرے پیارے دوستو، بیان کا کوئی پروگرام تھا نہیں، بس ہمارے ساتھیوں کی درخواست، ان کی محبت پر کچھ باتیں ہو رہی ہے. اللہ مجھے حق بات کہنے کی توفیق نصیب فرمائے اور آپ کو سمجھائے اور سمجھ میں آ جائے تو اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. میرے پیارے دوستو، ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے دنیا میں امت کی رہبری کے لیے بھیجا. کس کے لیے بھیجا؟ امت کو سیدھا راستہ بتلانے کے لیے بھیجا، امت کو جنت والا راستہ بتلانے کے لیے بھیجا، امت کو جہنم والے راستے سے ہٹانے کے لیے بھیجا. ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دنیا میں آنے کا مقصد ہی یہی ہے کہ دنیا کے بسنے والے تمام لوگ اللہ کو پہچاننے والے بن جائیں، اللہ کو ماننے والے بن جائیں، اللہ سے ڈرنے والے بن جائیں، اللہ کے احکام کے مطابق اپنی زندگی کو بنانے والے بن جائیں. اور ہمارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خود فرمان ہے. کیا فرماتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثتُ معلما. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں، میں تمہارا استاد ہوں، میں تمہیں سکھانے والا بنا کر بھیجا گیا ہوں، معلم بنا کر بھیجا گیا ہوں. اور ایک اور حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انما بعثتُ مبلغا، میں تبلیغ کرنے والا بنا کر بھیجا گیا ہوں، یعنی لوگوں کو حق کی طرف بلاتا ہوں. اور ہمارے نبی نے بلایا کہ نہیں بلایا؟ ارے بلو، بلایا کہ نہیں بلایا؟
जन्नत वाला रास्ता हमें बताया कि न बताया, जहन्नम वाले रास्ते से हमें डराया कि न डराया। हमारे नबी ने बहुत सारी चीज़ों की तालीम हमें दी है, अखलाक की तालीम सिखलाई, किरदार की तालीम सिखलाई, नमाज का तरीका सिखलाया है, रोज़ा रखने का तरीका सिखलाया, रमजान गुजारने का तरीका सिखलाया, तरावी पढ़ने का तरीका सिखलाया, बीवी के साथ रहने का तरीका सिखलाया, बच्चों के साथ रहने का तरीका सिखलाया, बेटों के साथ रहने का तरीका सिखलाया, और बाप के साथ रहने का तरीका सिखलाया, माँ के साथ रहने का तरीका सिखलाया, दोस्तों के साथ रहने का तरीका सिखलाया। यानी जिंदगी का कोई काम ऐसा हमारे नबी ने नहीं छोड़ा जिसका तरीका हमें न सिखलाया हो। बोलो सिखलाया कि नहीं सिखलाया। लेकिन इस वक्त तो मुझे नौजवान नजर ज्यादा आते हैं, इस वजह से एक अहम बात करनी है। करो भाई, अमल करोगे इंशाअल्लाह। हमारे नबी ने एक अहम तालीम हमें इफ्फत और पाक दामनी की दी है। किसकी? इफ्फत और पाक दामनी, यानी निगाहों की हिफाजत और शर्मगाह की हिफाजत। आई समझ में बात? अपनी निगाहों की हिफाजत करना, अपनी शर्मगाह की हिफाजत करना। और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे उम्मतियों, तुम दो चीजों की जमानत मुझे दे दो। कितनी चीजों की? एक तो अपनी जुबान को गलत इस्तेमाल नहीं करोगे, अपनी जुबान को गलत नहीं चलाओगे, और दूसरी अपनी शर्मगाह को गलत इस्तेमाल नहीं करोगे, गलत नहीं चलाओगे। फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मैं मोहम्मदुर रसूलुल्लाह उसको जन्नत की जमानत देता हूँ, उसके लिए जन्नत की जिम्मेदारी लेता हूँ। तो हमारे नबी हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें इफ्फत और पाक दामनी की तालीम दी है, निगाहों की हिफाजत करना, शर्मगाह की हिफाजत करना। और ये गुनाह उम्मत में बहुत आम हो चुका है। कुरान में जो आयत करीमा मैंने पढ़ी, उसमें अल्लाह ने हुक्म दिया, क्या हुक्म दिया? कुल लिल मुमिनीना यगुद्दू मिन अबसारिहिम व यहफ़ज़ू फुरूजहुम। अल्लाह फरमाते हैं, मेरे महबूब हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मोमिन मर्दों को ये बात बतला दो कि तुम जब रास्ते में चलो तो अपनी निगाहों को झुकाए रखो, किसी गैर महरम औरत के सामने नजर न डालना, वया फदू फुरूजहुम, और अपनी शर्मगाह की हिफाजत किया करो, नाजायज जगह पर इस्तेमाल न करना। लेकिन ये गुनाह आम हो गया है। असल में इस उन्वान को इसलिए बयान कर रहा हूँ कि हमारे कई नौजवानों की शिकायत ये होती है कि इबादत में जी नहीं लगता। बोलो होती है कि नहीं होती? मस्जिद में आने को जी नहीं चाहता। हमारे हजरत हकीम अख्तर साहब नबरल्लाहुल मरकदह ने ये बात लिखी है कि इंसान एक मरतबा बदनजरी करता है। कितनी मरतबा? सिर्फ एक मर्तबा अपनी नजर से किसी गैर महरम औरत को देख लेता है, गलत नजर से, बुरी नजर से। उसकी नहुसत ये होती है कि अल्लाह उसकी 40 दिन की इबादत को साफ कर देते हैं। हम यहाँ नमाज पढ़कर मस्जिद के बाहर गए हैं, बाजार के अंदर गए हैं, अपनी निगाहों की हिफाजत नहीं करते। नमाज पढ़ी, नमाज बोलो, नमाज खत्म। कुरान पढ़ा, कुरान का सवाब। तस्बीह पढ़ी, तस्बीह का सवाब। खत्म। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, घबराओ ना, मैं तुमको वो बात बताऊंगा जो हमारे नबी हजरत मोहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। क्या फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि जब तुम किसी ऐसी कौम को देखो जो आपस में लड़ रही है, क्या कर रही है? जो आपस में बोलते जाओ, जो आपस में लड़ रही है, झगड़ रही है, तो समझ लेना उस कौम ने अल्लाह के फराइज को छोड़ा है। उस कौम ने अल्लाह के फराइज को छोड़ा है। फिर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जब तुम किसी ऐसी कौम को देखो जो बारिश की वजह से परेशान है, जो पानी की वजह से परेशान है, तो समझ लेना उस कौम ने ज़कात को रोक दिया है, वो गरीबों को ज़कात नहीं देते हैं, जिसका नतीजा ये होता है कि अल्लाह उन पर पानी की तंगी कर देते हैं। और तीसरी बात, हमारे नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाई कि जब तुम किसी ऐसी कौम को देखो जो बीमारियों में मुब्तला है, जो वबा में मुब्तला है, तो समझ लेना कि उस कौम में जिनाकारी आम हो गई है,
अब आप ये ना सोचना कि जिना का मतलब क्या है। जिना का आंख से भी जिना हो सकता है, कान से भी जिना हो सकता है, जुबान से भी जिना हो सकता है। अगर हमने किसी पराई औरत को, किसी गैर महरम औरत को आंख से देखा तो समझ लो ये आंख का जिना है। उसकी आवाज को कान से सुना तो समझ लो ये कान का जिना है। उसके साथ बातचीत की है तो समझ लो ये जुबान का जिना है। और मेरे प्यारे दोस्तों, आज इस बात को तवज्जो के साथ सुनो, अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। हमारे नबी ने फरमाया, मेरे उम्मतियों सीना से बहुत बचो, इसलिए कि इसमें 6 मुसीबतें बड़ी खतरनाक है। कितनी मुसीबतें? अल्लाह हम सबको अमल की तौफीक नसीब फरमाए। 3 मुसीबतें दुनिया की बड़ी खतरनाक है। मेरे प्यारों, मेरे नौजवानों, ये बात मैं आपको इसलिए खोलकर बयान करता हूँ, खुदा पाक की कसम, हमने सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनकर उस पर अमल का इरादा कर लिया, इंशाअल्लाह दुनिया की जिंदगी में हम अपने नफ्स पर कंट्रोल करेंगे, अल्लाह जन्नत में हमें क्या से क्या देगा हम सोच नहीं सकते। क्या समय, कितनी मुसीबतें खतरनाक है? 3 दुनिया की और 3 बोलो, 3 दुनिया की। सबसे पहली मुसीबत ये कि अल्लाह उसको फकीर बना देते हैं, अल्लाह उसको गरीब बना देते हैं, उसके पास से माल खत्म हो जाता है, उसके माल से बरकत खत्म हो जाती है। यानी जो सीना में मुबतला है, जो अपनी निगाहों की हिफाजत नहीं करता है, अपनी शर्मगाह की हिफाजत नहीं करता है, अल्लाह उसको फकीर बना देते हैं, गरीब बना देते हैं, उसके माल से बरकत खत्म हो जाती है, वो मेहनत कर करके थक जाता है लेकिन माल में बरकत नजर नहीं आती है। बोलो ये कम मुसीबत है? अरे बोलो बड़ी परेशानी है क्या? नहीं। और दूसरी बात, हमारे नबी ने क्या फरमाई? अल्लाह उससे आमाले सालिहा की तौफीक को छीन लेते हैं। आमाले सालिहा, नेक अमल करने को जी नहीं चाहता। नमाज पढ़ता है लेकिन नमाज में दिल नहीं लगता है, कुरान पढ़ता है लेकिन कुरान में दिल नहीं लगता है, मस्जिद में आने को सोचता है लेकिन मस्जिद में आने को जी नहीं होता है, तो क्या फरमाया? दूसरी मुसीबत ये कि अल्लाह उसे आमाले सालिहा की तौफीक को छीन लेते हैं। और तीसरी मुसीबत ये है कि अल्लाह लोगों के दरमियान में, लोगों के दिलों में उसकी नफरत डाल देते हैं, लोग उससे नफरत करने लगते हैं। अगरचे वो सीना छुप कर करता है, लोगों के सामने नहीं करता, लेकिन लोग उससे नफरत करने लगते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह हम सबकी हिफाजत फरमाए। और आखिरत की 3 मुसीबतें कौन सी हैं? सबसे पहली मुसीबत, अल्लाह उससे नाराज होंगे, अल्लाह की नाराजगी कोई बर्दाश्त कर सकेगा? दूसरी मुसीबत, अदाब बहुत सख्त दिया जाएगा। और तीसरी मुसीबत, जहन्नम का दाखला तय हो जाएगा। और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, शिर्क करने वाले की मगफिरत नहीं है। बोलो शिर्क समझ लो। शिर्क कौन सा गुनाह कहते हैं कि हम अल्लाह को भी माबूद माने और गैरों को भी माबूद माने, यानी अल्लाह की भी इबादत करे, कब्रों की भी इबादत करे, गैरों की भी इबादत करे, अल्लाह से भी मांगे, अल्लाह से भी दुआ मांगे, कब्र वालों से भी दुआ मांगे, ये है शिर्क। बोलो ये क्या है? शिर्क। और कुरान करीम में क्या फरमाया? इन्नल्लाहा ला यग़फिरु अन युशरक बिही व यग़फिरु मा दून ज़ालिका लिमन यशा व मन युशरिक बिल्लाहि फ़क़द ज़ल्ला ज़लालन बईदा। अल्लाह फरमाते, मेरे बंदे कयामत के मैदान में जितने भी गुनाह करके आया है, अरे तुमने नमाज नहीं पढ़ी है, मेरी मर्जी, चाहूं तो पकड़ कर लूं, चाहूं तो माफ कर दो। मेरे बंदे रमजान के रोजे नहीं रखे, मेरी मर्जी, चाहूं तो पकड़ कर लूं, चाहूं तो माफ कर दो। मेरे बंदे तुझे माफ दिया था, हज नहीं किया, कोई बात नहीं, मेरी मर्जी, चाहूं तो पकड़ कर लूं, चाहूं तो माफ कर दो। लेकिन मेरे बंदे, अगर तूने राय के दाने के बराबर शिर्क किया है और बगैर तौबा के मर गया, मेरी इज्जत की कसम, मैं तुझे माफ करने वाला नहीं। हमारे नबी ने फरमाया, शिर्क के बाद अगर सबसे बड़ा कोई गुनाह है तो वो जिना है। वो क्या है? किसी गैर महरम औरत के साथ गलत कार्य करना, उसको गलत निगाहों से देखना, उससे गलत कांटेक्ट करना, ये जिना है। हदीस में है मेरे प्यारे दोस्तों, 7 किस्म के लोग। कितनी किस्म के लोग? कयामत के मैदान में ऐसे दर्दनाक अदाब में होंगे कि अल्लाह का गुस्सा उन पर इतना जबरदस्त होगा, इतना जबरदस्त होगा कि अल्लाह उनके पर, अल्लाह उनकी तरफ रहमत की नजर भी डालने को तैयार नहीं होंगे, अल्लाह उनको पाक भी नहीं करेंगे। अगर इन 7 किस्म में हम हैं तो आज अल्लाह से तौबा करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह तो माफ करने वाला है इंशाअल्लाह। सबसे पहली किस्म के वो लोग
जो अपने मादे मंडियां को हाथ से निकालने वाले हों। अरे ये बात समझ में, भाई मैं क्या कहना चाहता हूं, जो सेक्स की वजह से अपने मादे मंडियां को पानी को हाथ से निकालते हैं, तो हाथ से निकालने वाले लोग कयामत के मैदान में सख्त अज़ाब में होंगे। अरे ये बात समझ में भाई, शहवत में इंसान सेक्स के अंदर आकर जब उसकी शादी नहीं होती है और वो बहुत सारे अपनी शहवत को पूरा करने के बारे में सोचता है, तो हमारे नबी फरमाते हैं जो इस पानी को जो अल्लाह ने हमारे जिस्म में बनाया है, जिस्म को बनाने वाला कौन है भाई, ये हमारा है जिस्म, बोलो है हमारा जिस्म, अल्लाह का कुरान में फरमाया इन अल्लाह अश्तरा मिनल मुमिनीन अनफुसहुम व अमवालहुम बि अन्न लहुमुल जन्नत, तुम्हारा माल और तुम्हारी जान तो जन्नत की इवज में खरीद ली है। ये जवानी जो अल्लाह ने दी हमें अमानत के तौर पर दी है, ऐसा है नहीं हमारी, ये तो खत्म होने वाली है, अगर हमारी होती तो हम खत्म करते भाई, बोलो इसको बाकी रखते कि ना रखते। किसी खाकी पे मत कर खाक, किसी खाकी पे मत कर खाक अपनी जिंदगानी को, किसी खाकी पे मत कर खाक अपनी जिंदगानी को, जवानी कर फिदा उसने जिसने दी जवानी को, यानी जवानी तो किस पर कुर्बान करनी चाहिए भाई, अल्लाह पर कुर्बान करनी चाहिए। तो सबसे पहली किस्म के वो लोग होंगे जो अपने पानी को सेक्स की वजह से हाथ से निकालने वाले होंगे, और दूसरी किस्म के लोग हमारे नबी ने फरमाया जो लड़कों के साथ बदकारी करने वाले होंगे। मैं साफ बात कह रहा हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, अगर मैं नहीं समझाऊंगा तो कौन समझाएगा, बोलो नबी का पैगाम पहुंचाना चाहिए कि नहीं पहुंचाना चाहिए, अरे बोलो पहुंचाना चाहिए कि नहीं पहुंचाना चाहिए। तो पहली किस्म के लोग जो हाथ से पानी निकालने वाले, दूसरी किस्म के वो लोग जो लड़कों से बदकारी करने वाले, तीसरी किस्म के वो लोग ऐसे लड़के जो बदकारी करवाने के आदि होंगे, ऐसे लड़के जो बदकारी करवाने के आदि होंगे, और चौथी किस्म के वो लोग जो शराब पीने वाले हैं, चौथी किस्म के कौन से लोग, शराब पीने वाले, पांचवी किस्म के वो लोग जो अपने पड़ोसियों को इतनी तकलीफ दें, इतनी तकलीफ दें, इतनी तकलीफ दें कि उनके पड़ोसी उन पर लानत करने लगे हैं, और छठी किस्म के वो लोग जो अपने माँ बाप को नाराज करने वाले, अपने माँ बाप का दिल दुखाने वाले, अपने माँ बाप को तकलीफ पहुंचाने वाले, कौन कह रहा है भाई, हमारे नबी का फरमान है। और सातवीं किस्म के वो लोग जो अपनी पड़ोस की बीवी के साथ सीना करने वाले, ये गुनाह उम्मत में आम है, हम तौबा करेंगे इंशाअल्लाह। मैंने आपके सामने गुनाह की तफसील रखी है, लेकिन बचने का इलाज भी जरूर बताऊंगा इंशाल्लाह, क्योंकि हमारा माहौल इतना जबरदस्त है कादर अली साहब कि हम बचना चाहे तो बच भी नहीं सकते हैं, बोलो बच सकते हैं, हम अपने नफ्स पर कितना कंट्रोल करें, लेकिन बाजार में कोई ना कोई बेपर्दा लड़की जाने वाली होगी, अब कैसे हम बचे, अंगारों में हम चल रहे हैं, अंगारों में चले और आग न लगे ऐसा तो हो नहीं सकता, अरे बोलो हो सकता है, हम आग में चले अंगारों में चले और आग न लगे ऐसा हो सकता है, लेकिन बचने का रास्ता मैं इंशाल्लाह जरूर बताऊंगा, आसान रास्ता बताऊंगा इंशाल्लाह, बचना बहुत आसान होगा। आज हमने नजरों को उठाने की लज्जत चखी है, कभी अल्लाह की मोहब्बत में नजरों की झुकाने की भी लज्जत को चख लेना चाहिए, उस हद तक क्या मजा आता है मेरे प्यारे दोस्तों। लेकिन यहाँ पर एक छोटी सी तफसील बता देता हूँ, ये गुनाह उम्मत में आम क्यों हुआ, ये गुनाह उम्मत में आम, अरे बोलो हुआ कि नहीं हुआ, आपके यहाँ नहीं है गुनाह, भाई हमारे यहाँ तो है, इसलिए मैं बयान कर रहा हूँ, आपके यहाँ है कि नहीं है, है नहीं गुनाह, मुझे नहीं मालूम, आपके माहौल का पता नहीं है मुझे, यहाँ फरिश्ते सब, अच्छा ज्यादा से ज्यादा अल्लाह हिदायत नसीब फरमाए, अल्लाह हिदायत नसीब फरमाए। एक मरतबा ऐसा हुआ था, हम चार महीने की जमात में थे, तो अप्रैल का महीना चल रहा था, आखिर में हमारा जो चिल्ला डॉन में था, यहाँ पर भी आए थे हम, आखिर में चिल्ला डॉन में था, तो डॉन में हम अप्रैल में चल रहे थे, हमारे गुजरात में अप्रैल की पहली तारीख को झूठ बोलने का बहुत रिवाज है, आपके यहाँ है कि नहीं मुझे पता नहीं है, हमारे गुजरात में बहुत यानी इतना जबरदस्त धोखा देते हैं झूठ बोलकर। तो मार्च का एंडिंग था और जुमा का प्रोग्राम किसी मस्जिद में था, डॉन की मेरा बयान था, तो मैंने इमाम साहब से पूछा कि मौलाना साहब आपके यहाँ झूठ बोलते हैं लोग अप्रैल में, मैंने क्या पूछा,
मौलाना साहब आपकी एवरेज में लोग झूठ बोलते हैं, मौलाना एवरेज की बात क्या करते हो, पूरे साल झूठ बोलते हैं। क्या एवरेज की बात करते हो, वो तो पूरे साल झूठ बोलते हैं, सिर्फ एवरेज के साथ खास नहीं है। खैर मेरे प्यारे दोस्तों, ये गुनाह उम्मत में आम इसलिए हुआ कि शादियां महंगी हो गई, सीना सस्ता हो गया। हमने शादियों को सरकारी द्वारा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके के खिलाफ किया, जिसका नतीजा ये हुआ कि उम्मत सीना में मुब्तला हो गई। हालांकि नबी एक बात याद रखो, हदीस में इंसान अपनी सेक्स शहवत की ख्वाहिश को कंट्रोल करके वली नहीं बन सकता, याद रखना ये बात, अपनी सेक्स शहवत की ख्वाहिश को कंट्रोल करके वली नहीं बन सकता। वो वली बनना चाहता है, अल्लाह का नेक बंदा बनना चाहता है, तो उसको शादी करनी होगी और शहवत को सही तरह इस्तेमाल करना होगा। वो मुमानत तो है नहीं, अल्लाह ने रोका है शादी करने से। والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون। अल्लाह फरमाते हैं ईमान वाले बंदे वो हैं, मोमिनीन वो हैं जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते हैं, लेकिन वो बीवियां जो उनके लिए हलाल है उसमें कोई गुंजाइश नहीं है, उसमें कोई रुकावट नहीं है। अल्लाह ने रोका तो नहीं भाई शादी से, लेकिन आगे कुरान करीम में क्या फरमाया, फमन इब्तगो वरा ज़ालिक फौलाइक हुमुल आदून। उसके अलावा जो भी रास्ता इख्तियार करोगे अल्लाह की हद को तोड़ने वाले हो। और सीना की सजा भी कुरान में बड़ी जबरदस्त है, الزانيه والزاني فاجلدوا كل واحد منهما 100 جلده। अगर इस्लाम का कानून हो ना, इस्लाम का कायदा हो, इस्लाम का कानून हो, तो कोई बदकारी करे, जिना करे, तो अगर वो शादीशुदा नहीं है, बोलो शादीशुदा नहीं है, कुंवारा है, तो उसको 100 कोड़े लगाए जाएंगे। कितने कोड़े? 100 कोड़े लगाए जाएंगे। और अगर शादीशुदा है, शादी के बाद ऐसी गंदी हरकत करे, तो उसकी सजा क्या है मालूम है आपको? जमीन में एक कड़ा खोदा जाएगा और उसको यहां तक दफन किया जाएगा, फिर पत्थरों से उसको मार दिया जाएगा। ये सजा हमारे नबी की बयान करता और कुरान करीम में भी बयान की। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, मुझे समझा रही, आप घबराओ ना मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह हर गुनाह को माफ करेगा इंशाअल्लाह। अगर हमसे ये गुनाह हुआ है, मैं आपको आखिर में बताऊंगा अल्लाह ने कैसे गुनहगारों को माफ कर दिया है इंशाअल्लाह। लेकिन मुझे बताना ये है कि ये जिना आम क्यों हुआ, शादियां महंगी हुई, कि शादियां हमने हमारे नबी के तरीके पर ना की। और हदीस में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शादियों में बरकत है जिन शादियों में खर्चा कम किया जाए, जिन शादियों में खर्चा। लेकिन आज शादियों में फजूल खर्ची इतनी है। आज मैं आपको एक बात बताता हूँ, हमारे इलाकों में अक्सर बताता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, हमारे मियाँ बीवी के दरमियान में जो झगड़े होते हैं ना, वो जमाना होता है, पहले शादी हो जाती है बहुत अच्छी तरीके से, फिर कुछ टाइम के बाद, कुछ वक्त गुजरने के बाद मियाँ बीवी के दरमियान में झगड़े होते हैं। उसकी वजह क्या है मैं आपको बताना चाहता हूँ। फिर झगड़ा होने के बाद औरत आती है, मौलाना मेरे शोहर पर किसी ने जादू कर दिया है, मेरे शोहर को मालूम नहीं किसी ने क्या कर दिया है, कोई ऐसी तावीज दे दो अपने शोहर को, मिला दू ताकि मेरा शोहर मेरा गुलाम बन जाए, मेरा शोहर मेरी बात मानने वाला बन जाए। इसलिए कि पता नहीं मेरे शोहर पहले तो मुझसे बहुत मोहब्बत करते थे, अब पता नहीं क्या हो गया है, पता नहीं किसने इन पर जादू कर दिया है कि मुझसे नफरत करने लगा है। लेकिन मैं ऐसा बताता हूँ, तुम कितने भी मौलवियों की तावीज ले लो, मोहब्बत दो लोगों के दरमियान नहीं करवा सकते हैं। ये लोग जो कहते हैं ना मोहब्बत के तावीज देते, झूठे हैं, सच कह रहा हूँ मेरे प्यारे, 99% तो झूठे हैं। इस पर अल्लाह ने कुरान में अमल बताया है, हदीस में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन कुलूबल इंसान बैन यदैर रहमान। इंसानों के दिल अल्लाह के हाथ में है, बोलो किसके हाथ में है? और अल्लाह के हाथ में जो चीज हो उसको हम पलट सकते हैं? तो कैसे मौलवी लोग तावीज बनाने वाला दावा कर लेता है कि मैं मोहब्बत करवा दूंगा, जब हदीस ये कह रही है, अल्लाह के नबी का फरमान ये है, इन्ना कुरूबल इंसान बैन यदैर रहमान। दिल अल्लाह के हाथ में, जहां चाहे पलट देते हैं। आपके दिलों में मेरी मोहब्बत डालने वाला कौन है? मेरे दिल में आपकी मोहब्बत डालने वाला कौन है?
यहाँ तक कि एक हदीस में कि अगर हम सारी दुनिया मिलकर हमारी अगर सारी दुनिया को सोने से इकट्ठा कर दिया जाए, किससे इकट्ठा कर दिया जाए, सोने से इकट्ठा कर दिया जाए और दो लोगों के दरमियान में, दो शख्सों के दरमियान में मोहब्बत करवाना चाहे तो नहीं करवा सकते हैं। हदीस में ये है कि दो शख्सों के दरमियान मोहब्बत पूरी दुनिया का सोना जमा करने के बाद भी नहीं कर सकते हैं। अल्लाह, तो फिर कैसे कोई कह सकता है कि हम मोहब्बत करवा सकते हैं? लोग तावीज के लिए घूमते हैं शादी के बाद, कुछ टाइम गुजरता है, कोई ऐसी तावीज दे दो मेरा शोहर मेरा गुलाम बन जाए, मेरा शोहर मेरी बात मानने वाला बन जाए। कभी खुसर साहब आते हैं, मेरा दामाद मेरा कहना नहीं मानता है, कोई ऐसी तावीज दे दो दामाद को मैं अपना खादिम बना लूं, अपना नौकर बना लूं, अपना गुलाम बना लूं। ये होता है कि नहीं होता भाई? आपके यहाँ नहीं होता ऐसा? फरिश्ते हैं। लेकिन इसकी वजह मैं आपको बताता हूँ मेरे प्यारे दोस्तों, क्या वजह है। वजह असल ये है कि हम शादियों में फजूल खर्च बहुत करते हैं। एक तो हमारे रिश्ते शरीयत के मुताबिक होते नहीं, सुन्नत के मुताबिक होते नहीं। लड़की वाले क्या देखते हैं? ऐसा लड़का देखते हैं जिसके पास बैंक बैलेंस बहुत ज्यादा हो। वो दिमाग का बैलेंस तो कोई चेक नहीं करता कि उसका दिमाग ठीक आ रहा है कि नहीं है, बोलो करता है कोई चेक? बैंक बैलेंस कितना है, उसके पास गाड़ियां कितनी है, उसके पास मोटरसाइकिल कितनी है, उसके पास कार कितनी है, उसके पास बंगले कितने हैं, ये तो सब चेक करता है। लेकिन नहीं करता तो दिमाग का बैलेंस चेक नहीं करता है। हालांकि हमारे नबी ने क्या फरमाया, दीनदारी पर रिश्ता करो, दीनदारी पर, जब खुद उसको अपना ठिकाना नहीं है, अपना रखने का सलीका नहीं मालूम, तो वो हमारी बेटी को क्या सही तरीके से रख सकता है? बोलो रख सकता है? और साहबा इकराम के दौर में रिश्ते कैसे होते थे मालूम है? जिस साहबी के पास लड़की होती थी वो मस्जिद में नमाज के लिए आते, जिन साहबा के पास लड़की होती थी मस्जिद में नमाज के लिए आते, नमाज पढ़ने के बाद बैठ जाते मस्जिद में और कई देर तक इंतजार करते, और जो नौजवान है नौजवानों को देखते कि कितने नौजवान है, किसकी नमाज सबसे ज्यादा अच्छी है, किसकी नमाज सबसे ज्यादा पावरफुल है, किसकी नमाज सबसे ज्यादा जान वाली है, उसके कंधे पर हाथ रख देते। जब वो नमाज से फारिग होता, क्या तुमने शादी की है? क्या मेरी बेटी, अगर तुम शादी करना चाहो तो मेरी बेटी के साथ शादी कर लो, इसलिए कि वो जानती है जो अल्लाह को राजी करने का इतना एहतमाम करता है तो वो मेरी बेटी को कितना खुश रखेगा, कितना राजी करेगा। तो वो साहब भी कहते हैं, अरे मेरे पास तो जेब में एक रुपया भी नहीं है, एक पैसा भी नहीं है, मैं कैसे आपकी बेटी के साथ शादी करूँ? तो क्या नमाज जैसी दौलत तुम्हारे पास है, उससे बड़ी दौलत क्या चाहिए? लेकिन इनके जमाने में इस तरीके के रिश्ते होते थे तो आपस में सुकून था। बोलो सुकून था कि नहीं था? आपस में मोहब्बत थी। आज हमारे माशरे में मेरे प्यारे दोस्तों, लड़कों वालों की तरफ से गलती ये है कि जहेज की भीख मांगते हैं, जहेज के भिखारी बनते हैं। और मेरे प्यारे दोस्तों, आपको मैं ये बात सच कहता हूँ और ये बात दिल पर रखो मेरे प्यारे दोस्तों, दिल के कानों से सुनो, खुदा पाक की कसम, आज हम लड़कियों से जहेज की भीख मांगते हैं। अल्लाह ने हमें मालदार बनाया, अल्लाह ने हमें माल दिया, लेकिन अल्लाह से डरना चाहिए। अल्लाह तूने ऐसा नहीं बनाया, वरना चाहता तो मस्जिद के बाहर प्याला लेकर भीख मंगवा सकता था। माँ बाप अपनी बेटियों के रिश्ते, अपनी बेटियों की पैदाइश पर परेशान हो जाते हैं। जिन माँ बाप के पास माल नहीं होता है, घर में खाने को कुछ नहीं होता है, मजदूरी करते हैं, घर का मामला, घर का गुजारा मुश्किल से चलाते हैं, और उस वक्त तो उनके घर में तीन चार बेटियां पैदा हो जाए, बच्चियों का रिश्ता नहीं होता, पूछने वाला कोई नहीं होता। मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम अपने बच्चों की शादियों में फजूल खर्ची करते हैं ना, मैं नौजवानों से कहता हूँ, अल्लाह के लिए शादी से शादी करने का इंतजाम करोगे इंशाअल्लाह? बोलो करोगे इंशाअल्लाह? अपने माँ बाप से कहो हमारी शादी में किसी का दिल न दुखाओ, हमारी शादी में किसी के दिल को तकलीफ न पहुंचाओ। मेरे प्यारे दोस्तों, जब एक मालदार शादी करता है अपनी बच्ची की, उस वक्त पड़ोस में गरीब बच्ची का घर है, वो गरीब बच्ची देखती है कि मालदार बच्ची को तो एक दुल्हा दुल्हन बनाकर ले जा रहा है, उस वक्त वो गरीब बच्ची तकिए में मुंह डाल के अल्लाह के सामने रोती है, ए अल्लाह काश तूने मेरे बाप को भी मार दे दिया होता,
अल्लाह काश तूने मेरे बाप को माल दिया होता तो आज मुझे भी कोई ले जाने वाला होता, मेरी भी शादी होती, मैं भी किसी की दुल्हन बनती। मेरे प्यारे दोस्तों, वो बच्ची की जो रोने की आधी गलती है, और वो बाप जिसके पास माल नहीं है, उसकी दो तीन बच्चियां हैं, पूछने वाला कोई नहीं है, वो भी देखेगा कि मेरा पड़ोसी मालदार अपनी बच्ची की शादी कर रहा है, उस वक्त वो बाप तकिए में मुंह डाल के रोएगा, अल्लाह मुझे मान की जरूरत नहीं थी, लेकिन ये मेरी बेटी जवान हो गई, तेरा हुक्म है, तेरे नबी का हुक्म है, बेटी जवान हो जाए उसकी शादी कर लेनी चाहिए, मेरे पास माल नहीं है, जैसे भिखारी भीख मांग रहे हैं, ए अल्लाह तूने काश मुझे इसलिए माल दे दिया होता ताकि मैं अपनी बेटी की शादी कर लेता। उस वक्त मेरे प्यारे दोस्तों, वो बाप के रोने की जो आह निकलती हैं और वो बेटी की रोने की जो आह निकलती हैं, वो अल्लाह के अर्श को हिला देती है, अल्लाह के अर्श को हरकत दिला देती है, और अल्लाह की तरफ से फैसला होता है, तेरी बेटी और तेरी बेटी के रिश्ते की बरकत को खत्म कर दिया जाता है। आज मेरे प्यारे दोस्तों, हम सब तय कर लो, मेरे प्यारो, दुनिया की जिंदगी शॉर्ट जिंदगी, खत्म होने वाली जिंदगी सुनते गए, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के फरमान को सुनते गए, दुनिया से लोगों को जाते हुए देखा, फिर भी हमने अपनी शादियों में लोगों के दिल दुखाए। इस लिहाज से तय करते हो, कहो इंशाल्लाह शादी को सुन्नत के मुताबिक करेंगे इंशाल्लाह। और मेरे प्यारे दोस्तों, जो औलाद की शादी माँ बाप नहीं करते, बहुत बड़ी बड़ी उम्र होती है, अब औलाद गुनाहों में मुब्तला होती है, तो याद रखना उसका गुनाह माँ बाप के जिम्मे होता है। उसका गुनाह किसके जिम्मे होता है? माँ बाप के जिम्मे होता है कि औलाद को गुनाहों से बचाने के लिए जल्द से जल्द का चक्कर न रखे, जल्द की भीख न मांगे, जल्द से जल्द शादी का इंतजाम करे। मैं आपको ये बात कोई अपनी तरफ से नहीं कहता हूँ, शरीयत में जो कही वही कह रहा हूँ, ये बात बीच में आ गई, लेकिन मुझे असल जो बयान करनी थी, निगाहों की हिफाजत बोलो, निगाह की हिफाजत करोगे इंशाल्लाह, बोलो करेंगे ना इंशाल्लाह निगाहों की हिफाजत। लेकिन मेरे प्यारे दोस्तों, सुन लो एक बात, थक गए आप लोग? नहीं थके, मैं बहुत ज्यादा नहीं रहूंगा इंशाल्लाह, नहीं लूंगा, हमारा तो वक्त दे रहता है इंशाल्लाह, हमारे बयान में से कोई उठे इससे पहले हम उठ जाएंगे इंशाल्लाह। हजरत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हमारे बयान में से कोई क्या उठे उससे पहले हमें खड़े हो जाना चाहिए, बहुत ज्यादा नहीं लूंगा इंशाल्लाह, लेकिन हम चाहते हैं इस गुनाह से बचे, बोलो चाहते कि नहीं चाहते? नौजवानों दुआ करोगे इंशाल्लाह, हम चाहते हैं इस गुनाह से बचे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमाए, एक सहाबी अल्लाह के नबी के पास आए और कहा कि अल्लाह के नबी मुझे जीना की इजाजत दे दीजिए। क्या इजाजत मांगी है भाई? अरे बोलो ना, इजाजत क्या मांगी है? किसने? सहाबी ने, अल्लाह के नबी हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सोहबत याफ्ता आदमी ने इजाजत मांगी है। आज तुम किसी मौलाना के पास जाकर कहो कि मौलाना मुझे कोई ऐसा फार्मूला बताओ कि मेरे लिए जीना करना जायज हो जाए, तो क्या कहेगा वो? कितना जबरदस्त काटेगा। लेकिन आका के अखलाक अल्लाह को, आप हिकमत के लेकर थे कि नहीं थे? इस्लाह करते थे उम्मत की मोहब्बत के साथ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से वो सहाबी ने जीना की इजाजत मांगी, अल्लाह के नबी कंट्रोल के बाहर हो गया हूँ, अब तो आप मुझे जीना की इजाजत दे दीजिए। तो सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल कर लिया, अरे मेरे सहाबी बता दो सही, तेरी कोई बहन है? तो सहाबी ने कहा हाँ अल्लाह के नबी बहन है। फरमाया तेरी कोई बेटी है? फरमाया हाँ अल्लाह के नबी बेटी है। तेरी माँ है? फरमाया हाँ अल्लाह के नबी मेरी माँ भी है। तेरी खाला है? फरमाया हाँ अल्लाह के नबी मेरी खाला भी है। अब सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सवाल किया, मेरे सहाबी ठंडे दिल से जरा सोचे, अगर यही हरकत कोई तेरी बेटी के साथ करे तो तू क्या करेगा? अगर यही हरकत कोई तेरी बहन के साथ करे तो तू क्या करेगा? अगर यही हरकत कोई तेरी माँ के साथ करे तो तू क्या करेगा? अगर यही हरकत कोई तेरी खाला के साथ करे तो तू क्या करेगा? वो सहाबी कहने लगे, अल्लाह के नबी मुझसे जरा भी बर्दाश्त नहीं होगा कि मेरी माँ को कोई गलत निगाहों से देखे, मेरी बहन को कोई गलत नजरों से देखे, मेरी बेटी को कोई गलत निगाहों से देखे, मेरी खाला को कोई गलत निगाहों से देखे। अब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे प्यारे सहाबी, तुम जिस लड़की के साथ जीना करना चाहते हो वो भी तो किसी न किसी की बेटी है, वो भी तो किसी न किसी की बहन है, वो भी तो किसी न किसी की माँ होगी, वो भी तो किसी न किसी की खाला होगी। जब तुमको ये बात पसंद नहीं है तो उसको कैसे पसंद होगी?
सिर्फ एक मिसाल से बात समझ में आ गई। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सीने पर हाथ रखा और अल्लाह के नबी ने उसके दिल की सफाई की दुआ मांग ली। सहाबी रिवायत करने वाले सहाबी फरमाते हैं वो सहाबी ने जिंदगी भर कभी गलत काम नहीं किया, कभी अपनी निगाहों को गैर महरम के सामने नहीं उठाया। लेकिन मुझे असल इलाज बताना है, बचने का इलाज। मेरे प्यारे दोस्तों, कुरान में अपनी बात नहीं, किसका फरमान है? الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات। قرآن کا ترجمہ خبیث مردوں کے لیے خبیث عورتیں، کیا فرمایا؟ خبیث مردوں کے لیے خبیث عورتیں، خبیث عورتوں کے لیے خبیث مرد، पाक दामन मर्दों के लिए पाक दामन औरतें, पाक दामन औरतों के लिए पाक दामन मर्द। और शादीशुदा से भी कहता हूँ अपनी निगाहों की हिफाजत करो, इफू दईफू, तुम अपने आप को बचा कर रखोगे इंशाल्लाह, तुम्हारी बीवियां भी अपने आप को बचा कर रखेंगे इंशाल्लाह। आज शौहर घर से बाहर निकलता है, बाहर तो बहुत सी लड़कियों के सामने मुस्कुराता है, नहीं मुस्कुराता तो घर में बीवी के सामने नहीं मुस्कुराता है, बाहर तो बहुत सौ के सामने मुस्कुराएगा, उसको मुस्कुराहट नहीं आती तो अपनी बीवी के सामने नहीं आती है। लेकिन मुझे असल इलाज बताना है मेरे प्यारे दोस्तों, हम जब किसी से बदनजरी का इरादा करें, जिना का इरादा करें, उस वक्त हमें भी ये तसव्वुर करना चाहिए कि मेरी बहन के साथ कोई मामला करेगा मुझे बर्दाश्त होगा, बोलो होगा। और कुरान का फैसला है जैसा करोगे वैसा भरोगे, जैसी करनी वैसी भरनी, ना मानो तो करके देखो, जन्नत भी है दोजख भी है, ना मानो तो मर के देखो। जैसा करोगे, हम किसी की बहन को गलत निगाहों से देखेंगे, हमारी बहन को कोई गलत निगाह से देखेगा, हम किसी की बेटी को गलत निगाह से देखेंगे, हमारी बेटी को कोई गलत निगाह से देखेगा, हम किसी की माँ की तरफ गलत निगाह डालेंगे, कुरान का फैसला है कि हमारी माँ को कोई गलत निगाह से देखेगा। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अगर हमसे ये गुनाह मुश्किल मालूम होता हो, उस वक्त निकल कर तसव्वुर कर ले, अल्लाह मैं अपने लिए अपने अल्लाह तेरे लिए मैं अपने आप को बचाता हूँ, अल्लाह तेरे लिए मैं अपने आप को बचाता हूँ, अल्लाह की नफ्स तो उभरता है। देखो मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने गुनाह की ख्वाहिश बंदे के अंदर रखी है, गुनाह की ख्वाहिश अगर हो गया तो सच्चे दिल से तौबा करेंगे इंशाल्लाह। अब मैं आखिरी बात आपको बताता हूँ, उसके बाद आपको पता चल जाएगा कि अल्लाह कैसा माफ करने वाला है और अल्लाह हमारे बचने की वजह से, गुनाहों से बचने की वजह से कैसे कैसे लोगों को हिदायत दे देता है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक औरत थी, औरत तो समझ रहा हूँ, खामोश इसलिए पूछ रहा हूँ भाई, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के जमाने में एक औरत थी। अब वो औरत इतनी बदकार और ऐसी जानिया थी कि उसने अपना पूरा कारोबार बना लिया, यानी उसके पास जाने पर कई रुपयों का खर्च होता था, कई पैसों का खर्च होता था, और उसने उस पैसे कमा कर एक अच्छे से अच्छा महल तैयार कर लिया, और जो नौजवान उसको देखता उसकी तरफ आशिक हो जाता और माल खर्च कर कर उसके साथ अपनी शहवत को, अपनी ख्वाहिश को पूरा करता था। एक मर्तबा एक इबादत गुजार आदमी का बाहर से गुजर हुआ तो उसने भी उस औरत को देख लिया और उसके दिल में भी औरत की मोहब्बत आ गई। वो इबादत गुजार आदमी वो था, वो आबिद वो था जो रातों को अल्लाह के सामने रोने वाला था, मुसल्ले पर अल्लाह के सामने मांगने वाला था, अल्लाह के सामने तौबा करने वाला था। लेकिन औरत को देखा तो बस दिल में ख्याल आ गया कि अब कब औरत के साथ अपनी ख्वाहिश को पूरा करूं, बस सोचता रहा, उसको ये मतलब जहन में सवार हो गया, अब मैं सुकून से नहीं बैठ सकता हूँ जब तक कि उस औरत के साथ अपना मामला पूरा न कर लूँ, अपनी ख्वाहिश पूरी न कर लूँ। मन कुछ था नहीं, घर का सारा सामान बेच दिया, घर का सारा सामान बेच दिया और बेच कर उस औरत के पास गया जो बदकार औरत थी, सानिया औरत थी, कारोबारी औरत थी, उस औरत के पास गया है और औरत को माल पेश किया है, जो के अंदर एंट्री के पैसे होते थे, औरत को माल पेश किया है। अब औरत के बिस्तर पर है, औरत के बिस्तर पर है और कब कभी तारी हो गई। क्या हुआ? कब कभी का माना तो समझते हो ना? हाँ, ये हमारा भाई मुजाहिद, ये किस्सा मैंने कल उसको सुनाया कप कपी, तो मैंने पूछा कप कपी के माना क्या था, कि कप कपी माना मोहब्बत। अल्लाह
कब कभी, हालांकि ये किस्सा मैंने इसको इसलिए सुनाया था कि मेरी सोहबत पे चला रहता है तो मैं चाहता हूँ कि वो मेरी खिदमत करता है तो मैं भी उसको दिन की कुछ अच्छी अच्छी बातें बता दूँ, मैंने इसलिए इसको ये किस्सा सुनाया। तो मैंने पूछा कि कब कभी इसको दाई होगी, इसका क्या मतलब? देखिए वरना उसको मोहब्बत और हो गई। तो कब कभी तो समझते हो ना भाई, बदन में नर्सा तारी हो गया, बदन में कब कभी तारी हो गई। अब औरत ने कहा कि तुमने इतना माल खर्च किया है, इतना पैसा खर्च किया है, अपना मामला क्लियर करके चला जा, अपनी ख्वाहिश पूरी करके। तो उस औरत से वो नौजवान ने कहा कि मैं जाना चाहता हूँ, मुझे छोड़ दे ये माल तू ले ले, मैं जाना चाहता हूँ मुझे छोड़ दे ये माल तू ले ले। उस वक्त उस औरत ने कहा अरे मेरे पास तो आज तक कोई बगैर ख्वाहिश के पूरा किए हुए गया नहीं है, और तुझे क्या हो गया कि तुझे रोना आ रहा है, तुझे कब कभी तारी हो गई। उस वक्त उस नौजवान ने कहा कि मुझे मेरे अल्लाह से शर्म आती है। इंसान कितना भी छुप कर गुनाह करे लेकिन देखने वाला उसे, अरे बोलो देखने वाला उसे देख रहा है। फरमाए मुझे मेरे अल्लाह से शर्म आती है कि रोजाना मेरा परवरदिगार मुझे मुसल्ले पर देखता था, आज मेरा परवरदिगार मुझे तेरे बिस्तर पर देखेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, उस नौजवान ने अल्लाह का खौफ जाहिर कर लिया, अल्लाह का डर जाहिर कर लिया। अब वो नौजवान तो चला गया, वो नौजवान से उस औरत ने एड्रेस को मालूम कर लिया। पासे बंदा तो हम अपने गुनाहों को, अपने आप को गुनाहों से बचाते हैं ना, तो हमारी वजह से अल्लाह दूसरों को हिदायत देते हैं। और हदीस पाक में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 7 किस्म के लोग कयामत के मैदान में अर्श के साए के नीचे होंगे, जिस वक्त कोई किसी का सहारा नहीं होगा, कोई किसी के काम आने को तैयार नहीं होगा। उसमें एक वो नौजवान जिसको किसी खूबसूरत सफेदार किस्म की लड़की ने अपनी तरफ बुलाया, और वो नौजवान यूं कहते इन्नी अखौफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ, तेरे करीब नहीं आ सकता हूँ। और हमारे नबी ने फरमाया वो औरत जिसको किसी मर्द ने बुलाया और वो औरत भी यही जवाब दे दे इन्नी अखौफुल्लाह, मैं अल्लाह से डरती हूँ, तुझसे करीब नहीं आ सकती हूँ। फरमाया कि ये 7 किस्म के लोगों में शामिल हैं, ये कयामत के मैदान में अर्श के साए के नीचे होंगे। अब वो नौजवान के दिल में कब कभी तारी हो गई, वो तो डर कर चला गया, लेकिन औरत के दिल में एहसास पैदा हो गया, हाय अल्लाह, एक नौजवान है जो शादीशुदा भी नहीं है और वो अल्लाह से इतना डरता है और वो अपने आप को इतना बचाता है गुनाहों से, मैं तो औरत हूँ, मुझे तो और डरना चाहिए ना भाई। अरे डरना चाहिए कि नहीं डरना चाहिए, वो औरत सोच रही है। अब वो नौजवान के आंसुओं ने काम क्या कर लिया, वो औरत सोच रही है कि मुझे तो और डरना चाहिए, मुझे तो और डरना चाहिए। अब औरत के तौबा के दरवाजे खुल गए, औरत ने एहसास पैदा कर लिया, इस गुनाह से माफी मांगी, पाक साफ होकर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास आई। किसके पास आई है? हमारे हजरत मौलाना ज़ुल्फ़िकार साहब नक्शबंदी दामत बरकातुहुम अलिया के मलफूज़ात में ये बात लिखी हुई है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी कौम के दरमियान में बयान करते हैं। क्या करते हैं बोलो? बयान करते हैं, सारा कौम, सारी कौम जमा है। अब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के मजमे में एक आदमी था, तो औरत ने कहा कि मैं मूसा अलैहिस्सलाम को मिलना चाहती हूँ। उस आदमी से कहा, मजमे में जो आदमी था उससे कहा कि मैं मूसा अलैहिस्सलाम को मिलना चाहती हूँ। आपको नींद आ रही है भाई? लेकिन उसने क्या किया, वहीं से खड़ा हो गया और जोर से कहता हूं मूसा अलैहिस्सलाम फुलानी औरत बनकर आपको मिलने आई है। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम बड़े घबरा गए और कहा कि मैं उस औरत से मिलना नहीं चाहता, इस वजह से कि अपने ऊपर दाग न लग जाए, इल्जाम न लग जाए, तोहमत न लग जाए। वो औरत तो कारोबार में मशगूल थी, बदकारी में मशगूल थी, जिना में मशहूर थी, कारोबार में मशहूर थी, तो हजरत मूसा अलैहिस्सलाम अपनी जात पर दाग न लग जाए, इस वजह से कह दिया कि मैं औरत से मिलना चाहता नहीं हूँ। अब वो औरत तो बड़ी परेशान हो गई कि मैं क्या करूँ, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर तो मैं तौबा करने के लिए आई थी, हजरत मूसा को क्या पता कि वो मेरे हाथ पर तौबा करने आई। अब वो औरत बड़ी परेशान हो गई, तंग हो गई। मेरे प्यारे दोस्तों, किसी गुनहगार को बुरा न कहो, वो लोग नहीं कहना चाहते। कोई कितना भी गुनाह करने वाला हो, हम उसको अपनी जुबान से बुरा नहीं कह सकते। आज हमारे सामने कोई जिना भी करता हो ना,
तो हम उसको बुरा नहीं कह सकते। हो सकता है अल्लाह उसको हिदायत दे दे और उसको बुरा कहने की वजह से अल्लाह हमसे कलमा छीन ले, इसलिए किसी को बुरा कहने की इजाजत। जब बुरों को बुरा नहीं कह सकते हैं तो अच्छों को कैसे बुरा कह सकते हैं? आज तो हम अच्छों के बारे में भी बड़े फतवे लगाते हैं। हाँ लगाते मेरे प्यारे दोस्तों, हालांकि दिल के भेद को कौन जानने वाला है। हदीस में अत्तक्वा हाहुना, हमारे नबी ने दिल की तरफ इशारा करके फरमाया अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना, अत्तक्वा हाहुना। डर कहाँ होता है भाई? दिल में होता है। किसी की जाहिरी शक्ल को देखकर मैं ये फैसला कर दूं ये बुरा है तो गलत है, पता नहीं अल्लाह से इसका क्या ताल्लुक हो, अल्लाह से इसका क्या मकाम हो। और आज हम अच्छों को भी बुरा कहने की बड़ी कोशिश करते हैं, करते कि नहीं करते। हालांकि आज के जमाने में जिना की तरफ ले जाने वाला एक क्या चीज है भाई, हर एक के जेब में होगा वो जिना की तरफ ले जाने वाला है। और नौजवानों की मोहब्बत अल्लाह से देखो, 10,000 का मोबाइल जेब में हो सकता है लेकिन 5 रुपए की टोपी जेब में नहीं हो सकती, है कि नहीं भाई? और मैं तो कहता हूँ जाहिलों को तो मोबाइल रखना ही नहीं चाहिए, ओलमा को रखना चाहिए, क्योंकि जहर है। सांप कौन रखेगा भाई जो इसके जहर को निकालना जानता होगा? अरे बोलो वही रखेगा। ये जहरीली चीज है, जो इसके जहर को जानता है वो ये चीज रख सकता है वरना नहीं रख सकता। आज आप देखो इंटरनेट पर लोग बहुत कुछ फायदा हासिल करते हैं। इंटरनेट पर तुम अच्छे बयान को भी खोलने की कोशिश करोगे तो उसमें शैतानी चीजें रख दी है इंसानों को तबाह बर्बाद करने के लिए। इस्तेमाल करना मैं रोकता नहीं हूँ, जरूरी है। इंटरनेट से आज बहुत सारे काम होते हैं, टिकट बनती है, ये सारा काम इंटरनेट से होता है, यानी जरूरत के बकदर इस्तेमाल किया जा सकता है। लेकिन हम तो सोचते हो मौलाना को इतने बड़े मोबाइल की क्या जरूरत होती है, तुझे जब पिक्चर देखने के लिए इतने बड़े मोबाइल की जरूरत हो सकती है तो मौलाना को किताब पढ़ने के लिए इतने बड़े मोबाइल की जरूरत नहीं हो सकती है। हम सोचते बहुत गलत है, अल्लाह हमारी सोच सही बना दे। लेकिन याद रखो मेरे प्यारे दोस्तों, जिसने किसी अच्छे इंसान के बारे में बुरा गुमान किया है, खुदा के पाक की कसम दुनिया में भी उसकी जिल्लत है और आखिरत में भी उसकी जिल्लत है। हमें क्या लगता है आज कोई इंसान मोबाइल लेकर बैठे मैं ये सोचूंगा कि ये गलत कर रहा है, अरे मैं ये सोचूंगा मुझे क्या मालूम इसके मोबाइल में क्या है, जब मैंने अपनी आंखों से देखा नहीं, मुझे पता नहीं उसकी जिंदगी क्या है और उसके हाथ में मोबाइल को देखकर मैं ये फैसला कर लूं कि ये मोबाइल में गलत चीज रखने वाला है, बोलो ये फैसला करने का मुझे हक है? हक है भाई। तो हमें क्यों हक लग गया कि दूसरों के ऊपर इल्जाम लगाने की कोशिश करते हैं, दूसरों के ऊपर तोहमत लगाने की कोशिश करते हैं? खुदा पाक की कसम ये तोहमत का लगाना बहुत, एक बात याद रखो, बुरे इंसान को अच्छा कहोगे तो कोई गुनाह नहीं, बोलो गुनाह है? लेकिन अच्छे इंसान को बुरा कह दिया, खुदा पाक की कसम उसके लिए खतरा है दुनिया की भी जिल्लत का और आखिरत की जिल्लत का। मौलाना रूम ने ये बात लिखी, मैं अपनी तरफ से नहीं कहता, मौलाना जलालुद्दीन रूमी बड़े अल्लाह वाले गुजरे हैं, वो फरमाते हैं कि जब अल्लाह किसी की जिल्लत का फैसला करते हैं, जब अल्लाह किसी को जलील करना चाहते हैं तो उस बंदे को नेक लोगों पर उंगली उठाने पर लगा देते हैं। वो नेक लोगों के ऐब तलाश करता है। अल्लाह ऐसे बुरे अमल से हम सबकी हिफाजत फरमाए। बहुत से लोग घड़ी देख रहे हैं, मुझे डर लग रही है, जल्दी से जल्द मैं बात खत्म करूंगा इंशाल्लाह। मेरे प्यारे दोस्तों बात क्या हो रही थी, वो औरत के बारे में, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम के पास तौबा के लिए गई थी, भूल तो नहीं गए आप लोग? अब तौबा के लिए गई थी, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उसे धुतकार दिया। अब वो औरत ने नौजवान के एड्रेस को मालूम कर लिया था, वो नौजवान के घर पर पहुंची और दिल में क्या इरादा किया कि ये नौजवान मुझसे ख्वाहिश पूरा करने के लिए आया था, ये हराम से बचकर चला गया है, अब मैं उससे शादी कर लूंगी, उससे निकाह कर लूंगी ताकि मेरी जिंदगी अच्छी बन जाए और इतने नेक नौजवान के साथ मैं जिंदगी गुजारूंगी, अल्लाह दुनिया में भी मुझे कामयाब करेगा, आखिरत में भी मुझे कामयाब कर देगा। ये इरादा करके वो औरत नौजवान के घर पर गई है और नौजवान के दरवाजे के बाहर बैठी है। अब घर वहाँ के लोगों ने बताया कि ये नौजवान तो शाम को अपने घर से निकलता है, पूरे दिन घर में इबादत करता रहता है। जब शाम को वो नौजवान दरवाजे पर आया तो औरत को अपने घर पर बैठे हुए देखा, अपने दरवाजे पर बैठे हुए देखा तो उस नौजवान की चीख निकली और कहा कि जिस मुसीबत से बचकर मैं आया था वो मुसीबत तो मेरे घर की तरफ आ गई है, बस ये डर पैदा हुआ और उसी वक्त जान निकल गई। उसी वक्त वो अल्लाह को प्यारा हो गया।
گناہوں سے بچا لے پائیں گے، ہم بھی بچیں گے انشاءاللہ۔ اللہ کو پیارا ہو گیا، عورت نے سارا قصہ سنا دیا کہ میں تو اس ارادے سے آئی تھی کہ اس نوجوان سے شادی کر لوں گی، گھر والوں نے بتایا کہ اس کا تو انتقال ہو گیا، اس کا بھائی ہے، اگر آپ شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے بھائی سے شادی کر لو۔ میرے پیارے دوستو، وہ گھر والوں نے بتایا بھائی ہے لیکن غریب ہے، اس کے پاس کچھ مال نہیں ہے۔ اس عورت نے کہا مجھے مال کی کوئی ضرورت نہیں ہے، میں اس سے شادی کرنا چاہتی ہوں۔ اس سے شادی ہو گئی۔ آج بھی آپ کتابوں کو اٹھا کر دیکھو، اللہ نے اس عورت کے پیٹ سے 7 اولیاء اللہ پیدا فرمائے ہیں۔ کتنے اولیاء اللہ؟ 7 اللہ کے نیک بندے پیدا فرمائے۔ میرے پیاروں، اللہ ایسی عورت کو معاف کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ہم تو امام الانبیاء کے امتی ہیں، آج سے سچے دل سے معافی مانگو گے انشاءاللہ۔ اخیر یہ قصہ سناتا ہوں میرے پیارے دوستو، یہ شارٹ قصہ ہے، لمبا قصہ نہیں۔ انشاءاللہ سنو گے، انشاءاللہ عمل کرو گے انشاءاللہ۔ اور یہ قصہ جو میں آپ کو سنانے جا رہا ہوں، ہمارے نبی حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی جن کا نام ہے حضرت عبداللہ، بولو کیا نام ہے؟ پورا نام ہے حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ، فرماتے ہیں یہ قصہ میرے نبی نے ایک مرتبہ نہیں، دو مرتبہ نہیں، تین مرتبہ نہیں، پانچ مرتبہ نہیں، 7 مرتبہ نہیں، اس سے بھی زائد مرتبہ سنایا۔ تو اس قصے سے، اس قصے کو سنا کر ہمارے نبی کیا پیغام ہمیں دینا چاہتے ہیں؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں، یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کا ہی قصہ ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں ایک ادنا قسم کا گنہگار آدمی تھا جس کا نام ہے کیفل۔ بولو کیا نام ہے؟ بولو نام کیا ہے؟ کیفل۔ اللہ نے اس کو بہت مال دیا تھا، بہت دولت دی تھی، اور مال و دولت میں وہ بھٹک گیا تھا، سیدھے راستے سے وہ بھٹک گیا تھا۔ اس مال و دولت کو اللہ کی ناراضگی والے کام میں خرچ کرتا تھا، روزانہ زنا کرتا تھا، روزانہ اس کے بستر میں نئی لڑکی ہوتی تھی، روزانہ شراب پینا، روزانہ اللہ کو ناراض کرنے والے کام کرنا۔ اور قرآن میں ہے جس کو دنیا کی محبت نے ہلاک کر دیا، اللہ سے غافل کر دیا، فرمایا اس سے بڑھ کر دنیا اور آخرت میں نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں۔ اللہ نے قرآن میں فرمائے یا ایھا الذین آمنوا لا تلهکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون۔ اللہ فرماتے ہیں میرے بندو، تمہیں مال مل گیا ہے لیکن ڈرتے رہنا کہ یہ مال تمہیں ہلاک نہ کر دے، تباہ و برباد نہ کر دے۔ عن ذکر اللہ، عن ذکر اللہ کا، عن ذکر اللہ کا کیا مطلب ہے؟ اللہ کے ذکر سے تمہیں کافی نہ کرتے۔ مفسرین نے لکھا ہے نماز سے تمہیں دور نہ کریں، مسجدوں سے تمہیں دور نہ کریں، دن کی محنت سے تمہیں دور نہ کریں۔ اور آگے قرآن کریم میں کیا فرمایا وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ فَأُولَئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ۔ جس کو دنیا کی محبت نے، مال کی محبت نے دین سے غافل کر دیا، نمازوں سے دور کر دیا، فرمایا اس سے بڑھ کر دنیا اور آخرت میں نقصان اٹھانے والا کوئی نہیں ہے۔ تو کس کا قصہ میں بیان کرنا تھا؟ کیفل۔ اس کو اللہ نے بہت مال دیا تھا، بہت دولت دی تھی، لیکن وہ دولت کو اللہ کی ناراضگی والے کام میں خرچ کرتا تھا۔ مال یاد رکھو، مالدار ہونا گناہ۔ ہمارے حضرت اقدس مفتی کفایت اللہ صاحب نور اللہ اور مرکزو، بڑے زبردست ولی کامل گزرے، وہ فرماتے تھے مسلمان مالدار ہو سکتا ہے، دنیا دار نہیں ہو سکتا ہے۔ مالدار ہونا گناہ۔ مال سے جنت بھی کمائی جا سکتی ہے، جہنم بھی کمائی جا سکتی ہے۔ کمائی جا سکتی کہ نہیں کمائی جا سکتی؟ اگر ہم مال اللہ نے مال دیا، ہم جنت کمائیں گے انشاءاللہ۔ بولو جنت کمائیں گے انشاءاللہ۔ ایک مرتبہ ایسا ہوا کہ وہ کفن ایک لڑکی کو لایا 60 دینار میں، بہت لمبی چوڑی اس زمانے کی رقم کہلائے گی، بلکہ میں کہوں لاکھوں سے بھی زیادہ رقم۔ ایک رات کے اتنے خرچ کرتا تھا، کتنے؟ اتنی لمبی چوڑی رقم دے کر ایک لڑکی کو لایا ہے۔ اب لڑکی کو وہ اپنے بستر پر لایا، اور قریب تھا کہ وہ لڑکی سے اپنی خواہش کو پورا کرے، اپنی جذبات کو پورا کرے، تو لڑکی کو کب کبھی تاری ہو گئی۔ کب کبھی تو سمجھتے ہو نا، اب تو محبت کا زمانہ نہیں ہے، اب تو کب کبھی کے معنی لرزہ تاری ہو گیا، لرزہ تاری ہو گیا۔ وہ کب کبھی عورت کو کب کبھی تاری ہو گئی، تو کیفل نے کہا، اور عورت زور زور سے رونے لگی، عورت زور زور سے رونے لگی۔ کیفل نے کہا کہ کیا بات ہے، تم
कब कभी तुम्हें तारी हो रही है और तुम रो रही हो, मैंने तुम पर कोई जबरदस्ती तो नहीं की है, तुमने खुद खुशी से तैयार तुम हुई हो, मैंने तुम्हें रकम दी है, तुम खुशी से तैयार हो रही हो, अब रोने की क्या वजह है, अब कब कभी की क्या वजह है। अल्लाह क्या औरत है, मैं पेशावर औरत नहीं हूँ, मैं कारोबारी औरत नहीं हूँ, मैं इज्जतदार औरत हूँ। क्या कहा है, मैं कारोबारी औरत नहीं हूँ, मैं बदकार औरत नहीं हूँ, मैं जानिया औरत नहीं हूँ, मैं इज्जतदार औरत हूँ। मुझे मेरे बच्चों की भूख ने यहाँ तक पहुँचाया है, मुझे मेरे बच्चों की भूख ने यहाँ तक पहुँचाया है, वरना मैंने ऐसा काम जिंदगी में कभी नहीं किया, ऐसा काम जिंदगी में कभी नहीं किया। इसलिए मेरे प्यारे दोस्तों, अल्लाह ने जिनको मार दिया